ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦਰਸ਼ਨ ਟੀਵੀ ਅਤੇ ਜਗਬਾਣੀ ਟੀਵੀ ਵੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਸਵਾਗਤ। ਮੈਂ ਰਣਦੀਪ ਸਿੰਘ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਚਰਨ ਪਾਏ ਉਹ ਧਰਤੀ ਪੂਜਣ ਯੋਗ ਹੋ ਗਈ, ਜਿਵੇਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਵਾਕ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਜਾਏ ਬਹਿ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰ, ਸੋ ਥਾਨ ਸੁਹਾਵਾ ਰਾਮ ਰਾਜੀ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀਆਂ ਉਦਾਸੀਆਂ ਦੇ ਸਮੇਂ ਨੇਪਾਲ ਦੀ ਧਰਤੀ ਕਾਠਮਾਂਡੂ 'ਚ ਵੀ ਪਹੁੰਚੇ, ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪਣੇ ਚਰਨ ਪਾਏ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਇੱਥੇ ਕਈ ਗੁਰਧਾਮ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰੇ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਕਾਠਮਾਂਡੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਥਾਪਿਤ ਨਿਰਮਲ ਅਖਾੜਾ, ਜੋ ਕਿ ਪੁਰਾਤਨ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਥੇ ਚਰਨ ਪਾਏ ਸਨ, ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ, ਨਾਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰੇ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਇੱਥੇ ਸਵਾਮੀ ਗੋਕੁਲਾਨੰਦ ਜੀ, ਜੋ ਕਿ ਨਿਰਮਲ ਅਖਾੜਾ ਇਸ ਪੁਰਾਤਨ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਕੀ ਹੈ। ਸਵਾਮੀ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਾਠਮਾਂਡੂ ਦਾ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਅਸਥਾਨ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਧਾਮ ਹੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ, ਉਸ ਗੁਰਧਾਮ ਦਾ ਪੂਰਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ? ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ, ਇਹ ਵਿਸ਼ਵ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਪਸ਼ੂਪਤੀਨਾਥ ਦਾ ਮੰਦਿਰ ਹੈ। ਐਸੇ ਮੰਦਿਰ ਦਾ ਉਹ ਸਿਖਰ ਹਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ, ਜੈਸੇ ਹਮਾਰੇ ਮੰਦਿਰ ਦਾ ਸਿਖਰ ਹਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਇਤਨੀ ਪੂਰੇ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਵਿਸ਼ਵ ਕੇ ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਕੇ ਲਈ ਇਤਨੀ ਕਿ ਗਰਵ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਯਹਾਂ ਲਗਭਗ 450 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਆਏ ਸੀ। ਇੱਥੇ ਕਈਆਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ, ਉਹ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਰਾਜੇ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਇੱਥੇ ਆਏ ਸਨ, ਕੀ ਸੱਚਾਈ ਹੈ? ਇਹ ਸੱਚਾਈ ਹੈ। ਰਾਜਾ ਜੈ ਜਗਤ ਮੱਲ ਰਾਜਾ ਸੀ, ਉਹ ਰਾਜਾ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਨਿਮੰਤਰਣ ਕਰਕੇ ਯਹਾਂ ਸੇ ਵਜ਼ੀਰ ਕੇ ਟੀਮ ਭੇਜ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਮਾਚਾਰ ਇਹ ਵੀ ਉਨਕਾ ਐਡਰੈਸ ਵੀ ਬਤਾਇਆ। ਉਹਨੇ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਬਨਾਰਸ ਕੇ ਧਰਤੀ ਮੇ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਵਹਾਂ ਸੇ ਆਪ ਲੈ ਕੇ ਆਏਗੇ ਨਿਮੰਤਰਣ ਕਰਕੇ, ਨੇਪਾਲ ਮੇ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਛਾ ਜਾਏਗੀ। ਰਾਜਾ ਨੇ ਐਸਾ ਹੀ ਕੀਆ, ਤੋ ਯਹਾਂ ਸੇ ਵਜ਼ੀਰ ਕਾ ਟੀਮ ਭੇਜ ਕਰਕੇ ਬੜੇ ਸਨਮਾਨ ਕੇ ਸਾਥ ਸੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਨੇਪਾਲ ਕੇ ਧਰਤੀ ਮੇ ਨਿਮੰਤਰਣ ਕਰਕੇ ਲੈ ਆਏ। तो जैसे ही सच्चे पातशाह गुरु नानक देव जी महाराज के जो है कि इस धरती में पग पड़ा, उसी दिन से बरखा शुरू हो गई। बरखा शुरू होते ही बहुत राजा ने जो है कि उनकी सेवा सत्कार बड़ी खिदमतें की हैं, और सच्चे पातशाह जो है कि 11 महीना 11 दिन इस नेपाल के धरती तो महाराज रहे हैं। 11 महीने 11 दिन गुरु नानक साहब नेपाल दे काठमांडू वाली धरती थे, काठमांडू वाली धरती ते रहे, और महाराज यहाँ रह करके तिब्बत, चाइना, मानसरोवर, जितने भी यहाँ के जो है कि हिमालय तीर्थ जितने भी सी प्रसिद्ध तीर्थ, वो सारे तीर्थ महाराज जी ने यहीं रह करके किए हैं। मैं एक गल होर पूछना चाहता हाँ कि ये जी पावन पवित्र धरती जिथे गुरु नानक साहब ने अपने चरण पाए, इतने हाँ कई गुरुधाम मौजूद ने, कि सिख धर्म तो इलावा हाँ ते हिंदू धर्म तो इलावा किसी होर धर्म के नाल संबंधित स्थान भी इस धरती में मौजूद ने? ये पशुपति का जरा कोर एरिया है, करीब सराउंडिंग जो है कि 3 किलोमीटर के एरिया में जो है कि किसी संप्रदाय का कोई जो है कि अनेक संप्रदाय नेपाल में मौजूद हैं। वैष्णव संप्रदाय हैं, तमाम जो है कि अनगिनत संप्रदाय हैं, हाँ बौद्धिस्ट हैं, तमाम जो है कि संप्रदाय होते हुए भी इस पशुपतिनाथ विश्व प्रसिद्ध जो है कि पशुपतिनाथ मंदिर के जो है कि इस प्रांगण में किसी संप्रदाय का कोई मंदिर नहीं है। केवल सच्चे पाशा की वो मेयर हो गई है। एक ठीक जो है कि पशुपति के साउथ गेट में एक जो है कि गुरुद्वारा है गुरु नानक डेरा करके, और एक वहाँ से लेकर के 50 गज के दूरी पर जहाँ असी महंत हूँ वहाँ निर्मल अखाड़ा प्राचीन गुरुद्वारे के नाम से प्रसिद्ध हैं। और मेरे यहाँ जो है कि हस्तलिखित 2 बीड़, एक 200 साल पुराने, 100 साल पुराने करीब जो है कि 2 बीड़ मेरे पास हैं। 100 साल पुराने करीब जो है कि बीड़ वहाँ ये गुरु नानक ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਮੈਂ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਆਪਕੋ ਪਸ਼ਪਤੀ ਕੇ ਠੀਕ ਫਰੰਟ ਮੇ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਇਤਿਹਾਸਕ ਸੱਚਾਈ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਆਏ, ਨਿਰਮਲ ਅਖਾੜਾ ਗੁਰਧਾਮ ਜਿਸ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ 2 ਪੁਰਾਤਨ ਬੀੜਾਂ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਆਓ ਆਪਾਂ ਉਸ ਅਸਥਾਨ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰੀਏ, ਅਤੇ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕੇ, ਜਿਹੜੀ ਸੰਗਤ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਸਥਾਨਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਰੀਏ ਹਾਂਜੀ ਆਪਣੇ ਟੀਵੀ ਚੈਨਲ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਸਥਾਨ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾ ਸਕੀਏ। ਹਾਂ, ਇਹੀ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਨਿਰਮਲ ਅਖਾੜਾ ਪ੍ਰਾਚੀਨ ਗੁਰਦੁਆਰ ਕੇ ਨਾਮ ਸੇ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਹੈ। ਜਬ ਜੈ ਜਗਤ ਮੱਲ ਰਾਜਾ ਨੇ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਨਿਮੰਤਰਣ ਕੀਏ ਹੈ, ਤਬ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਤੋਂ ਬਾਲਾਜੀਉ ਹੈ, ਇੱਕ ਥਾਪਾ ਥੈਲੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਮੈਪੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਗਿਆਨੇਸ਼ਵਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਆਗੇ ਭਸਮੇਸ਼ਵਰ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਡੇਰਾ ਕਰਕੇ ਹੈ। ਇਹ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਆਪਕੋ ਇਹ ਛੇਟਵਾਂ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਥਾਨ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਨਿਰਮਲ ਅਖਾੜਾ ਪ੍ਰਾਚੀਨ ਗੁਰਦੁਆਰ ਕੇ ਨਾਮ ਸੇ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਹੈ। ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ, ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨ ਨੇ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਲਗਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਲਗਾਇਆ? ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਯਹਾਂ
ऐसा कोई भी जो है कि निशान साहब दा या गुरु गुरु ग्रंथ साहब दा जो है कि मत समझने वाला कोई भी जो ऐसा ऐसा पारंपरिक साधु या कोई महंत नहीं रहे। अभी आप ये देख रहे हैं, ये थोड़ा मैं टीवी न्यूज जो है कि असी अर्ज करते हैं, ये खंड जो है जड़े हैं, ये भी उन्हें जो है कि भूकंप में ये टूट गया सी ये गुरुद्वारा। श्री गुरु नानक देव सेवा सोसाइटी इंटरनेशनल कैलिफोर्निया यूएसए ने इसका पुनर्निर्माण करवाया। उस समय हमने जो है कि यहाँ के प्रशासन से, यहाँ के सब लोगों से जो है कि बड़े विनती करके खंड जो है कि हमने लगवाए हैं, ताकि सब लोगों को ये पता लग जाए कि ये खंड जो है कि गुरुद्वारा है। पहले ये नहीं सी, पहले ये नहीं सी, क्योंकि ये हेरिटेज है, वॉल हेरिटेज में रजिस्ट्रेशन है। वॉल हेरिटेज में जो भी जैसा भी जो है कि टूट भी जाता है, उसका रिपेयरिंग भी किया जाता है, तो ये इट इज़ होना चाहिए। ये हमने विशेष रिक्वेस्ट करके जो है कि ये खंड लगवाए हैं ये एक गुरुद्वारे की निशानी पर। इन गुरुधामों के प्रबंध में कौन देखता है? नेपाल सरकार देखती है या कोई होर सोसायटी देखती? जिवें तुसीं मनजीत सिंह का नाम लिया, जो कि गुरु नानक देव सेवा सोसायटी इंटरनेशनल ने सोसायटी चला रहे हैं, उन्होंने वालों इतों का सेवा निभाइया जा रही ने। इस तू अलावा जिवें तुहाडी ड्यूटी है, तुसीं कितना वालों ड्यूटी निभा रहे हो? नेपाल सरकार वालों तुहाडी ड्यूटी? नेपाल सरकार, ये नेपाल सरकार धर्मादा बोर्ड, जिसको नेपाली भाषा में गुठी संस्थान करके बोलते हैं, धर्मादा बोर्ड, नेपाल सरकार धर्मादा बोर्ड, ये रेवेन्यू मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है, लैंड मिनिस्ट्री के अंतर्गत ये आती है। तो हम लोग वही संस्थान के मार्फत हम लोग अपॉइंटमेंट है, तो पाँच साल की जो है कि हमारी अपॉइंटमेंट होती है, और हमारा कोई ऐसा जो है कि वो तलब या खाने के लिए पीने के लिए ऐसा जो भी जो यहाँ एक बेसिक जो है कि ज़रूरी जो चीज़ें हैं वो हमें परिपूर्ति नहीं हो पाती है जो भी देते हैं। चलो आओ हूँ अपना दर्शन कर, आइए आप जगवाणी टीवी को जो है कि मैं आप सभी उसके पत्रकार बंधुओं को मैं इस निर्मल अखाड़े में मैं स्वागत करता हूँ। ये सच्चे पासा गुरु नानक देव जी के ये जो है कि ये गुरुद्वारा है जी। ये विश्व के सिख लोगों के लिए इससे गर्व की गल कोई नहीं हो सकती है। विश्व का जो है कि मशहूर जो है कि पशुपतिनाथ मंदिर के प्रांगण में कोर एरिया में ये गुरुद्वारा विद्यमान है, जिसमें अभी दुर्लभ यहाँ दो हस्तलिखित बीड़ है, लरीवार जो है कि बीड़ यहाँ जो है कि विद्यमान है इस गुरुद्वारे में, और आपको मैं अभी दर्शन करा रहा हूँ। इतने जड़ियाँ ये दो बीड़ा ने, पुरातन बीड़ा ने, हाँ जी, उन्हों का पाठ कौन करता है? तुसी करते हो या होर कोई सिख भाईचारे नाल संबंधित? नहीं, असी जो है कि प्रकाश करके अपने पाठ करते हैं, आप प्रकाश करते हैं और सुखासन सारा जो है कि अपने आप करते हैं, यही ड्यूटी हमारे को लगी हुई है। नेपाल सरकार दे वल्लों तुहाडी इत्थे ड्यूटी लगाई गई है, इत्थों दे सुखासन करन दी, इत्थों दी सेवा संभाल करने दी, और जड़ी जो है कि सच्चे पासा गुरु नानक साहब जी जो है कि आज्ञा मुताबिक जो सिरों दा पशुपति का सिरों दा हार जो है कि फुल सेवा हुंदी है, ये भी जो है कि यहाँ से चलती है, असी करते हैं। परगट पई सगले जुगियां तारा, परगट पई सगले जुगियां तारा, गुरु नानक की वडियाई, गुरु नानक की वडियाई, गुरु नानक की वडियाई। कदों प्रकाश किया जाता है इतने महाराज का, कदों सौखा सन किया? सुबह जो है कि सुबह लगभग जो है कि 6 बजे प्रकाश किया जाता, और शाम को जो है कि 7 बजे जो है कि सुखासन। तुम इकल्ले ही इतने सेवा निभाते हो? बाबा जी हैं, दो तीन बाबा जी हैं नाल, वो बाबा जी सारे मिल करके जो है कि सेवा कर दे, असी बाहर जाते तो बाबा जी करते हैं। स्वामी जी, गुरु नानक साहब के नाल संबंधित होर कैड़ियां दुर्लभ वस्तुआं ने, दुर्लभ यादगारां ने, जिन्हों के असी दर्शन दीदारे कर सकीए, तो दुनिया भर के बैठी हुई संगत भी उन्होंने दर्शन दीदारे कर सकीए, सानू उन्होंने उन्होंने बारे भी दसो। एक तो जो है कि ये पुरानी चीज़ों में जो है कि गुरु नानक साहब ने जो है कि इतने नेपाल तो जदों आए इस भूमि, तो प्रथम बार जब इस भूमि तो आए जी, ये कुआ, ये जो कुआ देख रहे हैं गुरु महाराज साहब ने प्रकट किए हैं, गुरु नानक साहब ने प्रकट किया है। कदों प्रकट किया सी, किवें प्रकट किया सी? ये लगभग जो है कि उस समय नेपाल में बहुत प्रकार के महामारियां, रोग व्याधियों से जो है कि ग्रस्त थे लोग,
उन लोगों को ये जल पिला करके वो निरोग किए हैं गुरु महाराज साहब ये कुआ प्रकट करके। तो भूकंप में तमाम जो है कि ये लगभग 300-400 साल पुराना जो है कि ये कुआ सी ये पुराना होकर के ध्वस्त हो गया सी होने जो है कि वह जीर्ण उद्धार करवाया। हुण इस दे विचों पानी निकल रहा है, पानी पानी निकला, पानी बिल्कुल जल छक से जल लबालब जल भरा हुआ है। इस तो इलावा होर केड़ियां दुर्लभ यादगारां ने जिन्हां दे असीं दर्शन कर सके? यहाँ है और जो चांदी के डंडे हैं और चौर साहब हैं ऊपर जो है कि मारस दे समय दे जो है कि काफ़ी जो है कि लंगर बनाने वास्ते जो है कि भांडे बर्तन जड़े होंगे वो भी हैं, वो उन्हें आप दर्शन कराते हैं। चलो आओ चलते हैं। ये गुरु महाराज साहब का जो है कि बगीचा भी आप बगीचा का भी आप दर्शन कर लो जी। जदू 450-450 साल पहले गुरु महाराज सच्चे पाशाह यहाँ पधारे, गुरु महाराज के ऊपर जो फुलू की बरखा हो गई सी, फुलू की बरखा होते ही गुरु महाराज का हुक्म हुआ कि इतों जो है कि पशुपतिनाथ मंदिर जो है कि पूजा दी फूल और जो है कि सिर द हार जानी चाहिंदी। तो तभी से लेकर के बगीचा डेवलप है, ये मॉडिफाई होता रहा ये बगीचा, बगीचा तभी से लेकर के एक बगीचा का रूप जो है कि उस समय जय जगत मल राजा ने जो है कि बगीचा की व्यवस्था की है कीती है, उन्हें जो है कि बगीचा का स्वरूप अलग अलग रूप में अलग अलग ढंग से जो है कि इसका कई बार मॉडिफाई हो गया है। बरखा दे वास्ते जो है कि फूल भी इतने नहीं है, परंतु यहाँ के 2-4-10 फूल के बगैर जो है पशुपतिनाथ की पूजा जो है कि नहीं चलती। इस बगीचे फूल जरूर चाहेंगे। तुहानू दस दईए ये काठमांडू की धरती ते असीं खड़े हाँ जिथों असीं दर्शन दीदारे कर रहे हैं गुरु नानक साहब के उस पावन पवित्र स्थान के जिथे गुरु नानक साहब ने अपने चरण पाए सन। इस पावन पवित्र धरती की विशेषता यह भी दसी जा रही है स्वामी जी के वलों कि गुरु नानक साहब जदों इत्थे आए सन तो गुरु नानक साहब के आने तो बाद जिहड़ा इत्थों का राजा सी उस राजे ने हुक्म किया कि गुरु नानक साहब की इस फुलवाड़ी के विचों इस बगीचे के विचों फुलों का हार जाया करेगा पशुपति मंदिर के विच, जो कि काठमांडू की धरती से प्रसिद्ध मंदिर है। हिंदू भाईचारे के लोग उस पावन पवित्र स्थान पर नतमस्तक होंगे ने, दूर दुराडे तो मत्था टेकने के लिए आते हैं। उस मंदिर के जिहड़ी फुलों की माला है जिहड़े फुलों का हार है इस बगीची के विचों जांदा है। तो इत्थों के जिहड़े महंत ने स्वामी जी उन्हां दे वल्लों दस्या जा रहा है कि जेकर इस बगीचे के विचों फुलों का हार पशुपति मंदिर के विच ना पहुँचाया जाए तो जिहड़ी उत्थे पूजा है वह आरंभ नहीं की जाती, पूजा विच ही रुक जाती है। यह भी इस बगीची की विशेषता दसी जा रही है। तो नाल ही इन्हों का कहना है कि गुरु नानक साहब के समय की यह पुरातन बगीची है जिथे असीं खड़े हाँ। आओ असीं एक बार इस बगीची के वल झात मारते हैं तो स्वामी जी के कोलों होर जानते हैं इतों के इतिहास बारे कि गुरु नानक साहब ने होर किहड़े किहड़े कौतक इस पावन पवित्र धरती ते वरताए। स्वामी जी होर दसो इस बगीची बारे। ये दसने की गल ये है रिपोर्टर जी, देखो ये विश्व प्रसिद्ध जो है कि पशुपतिनाथ भगवान का मंदिर है और इस मंदिर के ये कोर एरिया में किसी संप्रदाय का किसी का जो है कि मठ मंदिर कोई जो है कि अखाड़ा द्वारा कुछ भी नहीं है और इस कोर पशुपतिनाथ विश्व प्रसिद्ध पशुपतिनाथ के कोर एरिया में दो गुरुद्वारे हैं जिनमें हस्तलिखित बीड़ और गुरुद्वारा साहिब जो है कि विद्यमान है। आप लोग जो दर्शन करा रहे हैं दर्शन कर रहे हैं जी। तो इससे बड़ी जो है कि और सिखों के लिए विरासत और गर्व दी गल जो है कि विश्व में कुछ नहीं हो सकती है। आप इस फुलवाड़ी की गल करिए किन्ने तरह के फुल ने जिहड़े इत्थे तुसीं लगाए हुए ने, गुरु नानक साहिब दे बगीची दा नाम इस तों तुसीं सुणिया है, किन्ने तरह दे फुल? ये करीब करीब जो है कि 20-25 तरीके के जो है कि इत्थे फुल है, तुसीं जो है कि देख रहे हो अलग अलग जात के फुल, कोई फुल भी रहे हैं। मैं अपने कैमरामैन हरमन नूं कहांगा कि वह सारे इत्थे फुल दिखाउण क्योंकि गुरु नानक साहिब दे नाम नाल संबंधित यह बगीची दसी जा रही है जो कि काठमांडू की धरती के उपर है। नेपाल दे विच काठमांडू वड्डा शहर है जिथे ये बगीची गुरु नानक साहिब दे नाल संबंधित दसी जा रही है। इत्थे जिहड़े स्वामी जी ने गोकुलानंद जी वो इत्थे सेवावां निभाउंदे ने, गुरुद्वारा साहिब की सेवा संभाल करते हैं, नेपाल सरकार दे वल्लों इन्हां दी ड्यूटी लगाई गई है इस पावन पवित्र अस्थान की सेवा संभाल करन वास्ते। सो असीं तुहानूं ये बगीची भी दिखाई जिसका नाम गुरु नानक साहब के नाम तो नानक बगीची रखी, नानक बगीची ही है, नानक बगीची है, पशुपति बगीची नानक बगीची के नाम से यह बगीचा प्रसिद्ध है। हुण आपां चलदे आं उन्हां दुर्लभ वस्तुओं के दर्शन करन जो कि तुसीं संभाल के रखिया हुई ने जिन्हों का संबंध गुरु नानक साहब के नाल जुड़ता। मैं चाहवागा कि आओ सानू उस कमरे दे विच लैके चलो जिथे गुरु नानक साहब नाल संबंधित दुर्लभ वस्तुआं ने, ओ केड़ियां केड़ियां वस्तुआं? हाँ ये एकदम सभी वस्तुआ जो है कि आप जिन्हों में असी दिखाएंगे, ये जो है कि जो हम गल बात कर रहे हैं ये तो एक जो है कि बहुत जरूरी गल है कि ये इतने प्रसिद्ध और इतने महत्वपूर्ण जो है कि ये गुरु साहिब ने जो है कि यहाँ
पक पड़े हुए गुरुद्वारा जो है कि नेपाल की धरती में होने के बावजूद भी इसका कोई जो है कि चर्चा और प्रचार नहीं थी। और उन्हें जो है कि श्री गुरु नानक देव सेवा सोसाइटी इंटरनेशनल कैलिफोर्निया यूएसए के फाउंडर प्रेसिडेंट मनजीत सिंह खालसा जी ने जो है कि ये सारे जो है कि 6-7 गुरुद्वारे दा या 5-6 साल रह करके ये दा इतिहास ये दा जो है कि सारा जो है कि ये रिसर्च करके वो जो है कि ये बाहर किते हैं जी। ये बहुत बड़ा जो है कि उनका योगदान है। उन्हें भी ये नेपाल सरकार या धर्मदा बोर्ड की ओर से इन बगीचा या गुरुद्वारों के रख रखाव के लिए कोई जो है कि इतना कोई खास बजट नहीं है। जैसे यहाँ हम लोग जितने भी जो है कि सेवा करने वाले रहते हैं उनका कोई गुजारा कुछ भी नहीं होता है। तो ये 5-6 गुरुद्वारों की जो है कि सेवा ये 10-15 सालों से जो है कि अपने मनजीत सिंह खालसा जी अपने जो है कि सोसाइटी के मेंबर थ्रू जो है कि ये सेवा करा रहे हैं। ये उनको हम जो है कि तहे दिल से इस नेपाल की धरती से ये सच्चे पाशा के जो है कि पवित्र भूमि से बार बार उनको तहे दिल से वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह जो है कि हम कर दे हैं। गुरु महाराज उन्होंने जो है कि मेहर दी बरखा करे उनका जय जयकार हो जाए। सिख कौम का यह सुभा रहा है शुरू तो जिते भी गुरु नानक साहब ने जो गुरु साहबान ने अपने चरण पाए ने उत्थे वड्डिया इमारतों उसारियां गई ने। हाँ इमारतों उसारियां गई ने नाल जोड़ी पुरातन चीज़ा ने उन्होंने भी संभाल के रखना जरूरी है। संगत इस प्रोग्राम के जरिए देख रही है काठमांडू की धरती से स्थित गुरु नानक साहब के इस गुरधाम के दर्शन दिदारे कर रही है। सो इस गुरधाम के दर्शन दिदारे तुम कर रहे हो इत्थे बहुत सोहनी इमारत नहीं उसारी गई पुरातन यादगारा कुछ मौजूद ने गुरु नानक साहब के नाल संबंधित जिन्हां दे असीं तुहानूं दर्शन दीदारे करा रहे हैं। स्वामी जी के कहने मुताबिक मनजीत सिंह जो कि गुरु नानक देव सेवा सोसायटी इंटरनेशनल चला रहे हैं उन्होंने वालों इत्थे प्रबंध किए जा रहे हैं संगतां उन्हां दा सहयोग दे रही ने। स्वामी जी आओ चलते हैं होर दुर्लभ वस्तुओं के दर्शन दीदारे करन जिन्हां बारे तुसीं सानूं दस्सो। बिल्कुल स्वागत है। सिमर प्रभ अपना करी स्नान सिमर प्रभ अपना मन तन पए रोगा मन तन पए रोगा कोट बिगन लाथे प्रभ सरना कोट बिगन लाते प्रभ सरना प्रगटे पले संजोगा गुरु नानक की वडियाई गुरु नानक की वडियाई। पहला मैं पूछना चाहूंगा जड़ी ए बीड है ए बीड कदों दी है? ये बीड जदों जो है कि महाराजा रंजीत सिंह के बाद उनकी छोटी बीवी महारानी जिंद कौर नेपाल के धरती में राणा जंगबहादुर के शरण में 11 साल रही है। तो महारानी जिंद कौर ने यह पता लगा कि गुरु नानक सच्चे पाशा यहाँ आए थे और यहाँ से जो है कि पशुपतिदा जो है कि घटनाक्रम जो है कि पूजा दे ये सारा कुआदा सारा इतिहास जो है कि उन्होंने पता लग गया। तो उनने जंगबहादुर राजा ने जो है कि अर्ज करके ये जो है कि गुरुद्वारा फॉर्म किया गुरुद्वारा स्थापित किया और महारानी ने ये जो है कि हस्तलिखित बीड और ये जितने भी मेरे हाथ में देख रहे हैं महारानी जी ने ये स्थापित किए हैं। ये जो तुम हाथ फड़े हुए ने ये की चीज़ है कदों की है गुरु नानक साहब नाल संबंधित है या महारानी जिंद कौर दे नाल संबंधित? ये महारानी जिंद कौर ने ये गुरु नानक सच्चे पाशा के नाम पर ही जो है कि यहाँ स्थापित किए हैं। परंतु ये जो चीज़ है ये पहले के उससे भी महारानी जिंद कौर से भी जो है कि पुरातन ये चीज़ें जो है कि यहाँ ये विद्यमान है। सच्चे पाशा गुरु महाराज गुरु नानक साहिब जी जो है कि भगवान का दर्जा सी और वो जो है यहाँ आकर के इस भूमि में आए हैं इस भूमि में जो है कि उनके सम्मान के खातिर उस समय के जो है कि राजे ने ये जो है कि महाराज के जो है कि सम्मान के खातिर ये डंडा जो है कि चांदी के तैयार करके यहाँ रखे हैं। जदो महाराज जो है कि सच्चे पाशा गुरु नानक देव जी यहाँ विराजमान होते से वो दे जो है कि सामने साइड में वो दे साइड में ऐसे डंडे लेकर के यहाँ उनके सम्मान में दो जो है कि ऐसे माने जो भी कहे सेवक जो है कि खड़ा हो जाते सी। सच्चे पाशा जदो इत्थे आए सी राजा ने यहाँ लंगर का प्रबंध किया
ये उसी समय दे जो है कि भांडे बर्तन जो है कि ये तैयार करके राजा के समय में जो है कि गुरु नानक सच्चे पाशाह के सामने गुरु महाराज ने सब ये जो है कि अपने हाथ लगाए हैं ये बर्तनों में, और इन बर्तनों में जो है कि उस समय लंगर बना करके यहाँ के जो है कि जड़े हुए संगत जो है कि सच्चे पाशाह में दर्शन करने के लिए आए हैं, ये इन्हीं बर्तनों में जो है कि लंगर बना करके उनको छकाया गया। ये तभी के जो है कि ये एंटिक जो है कि बर्तन है, सच्चे पाशाह से संबंधित जो है कि ये बर्तने हैं। गुरु नानक के वडे आए। तुसी इस पावन पवित्र स्थान की सेवा संभाल कर रहे हो, जिहड़ा स्थान गुरु नानक साहब नाल संबंधित दस्या जा रहा है। जो सानू पता लगा कि नेपाल की धरती से गुरु नानक साहब ने अपनी चरण पाए सन, साढ़े मन में भी तांग पैदा हुई कि उन्हां अस्थानों के दर्शन दीदारे जरूर किए जा, क्योंकि सिख इतिहास के गुर इतिहास के बहुत सारिया ऐसा घटनावां ने जिन्हों इतिहास के कित ना कि दर्ज नहीं किया गया। तो दसन मुताबक जिमें इतों का इतिहास भी कित ना कि छुपया रहा है तो संगत तक नहीं पहुँच सकया। तुम बहुत सारिया दुर्लभ वस्तुओं के सू दर्शन दिदारे कराए, तुम दसिया कि उन्होंने संबंध गुरु नानक साहब के नाल है, तो इतों की इतिहासक महत्ता बारे भी भरपूर जानकारी दी। तो जगबाणी टीवी वालों बहुत बहुत धन्यवाद। असि भी आप जो है कि धन्यवाद करते हैं। जगबाणी टीवी जो दर्शनार्थी देख रहे हैं, सिख गुरुमुख जो है कि जितने भी देख रहे हैं, उन्होंने असि बिनती करते हैं इस धरती से गुरु महाराज का जो है कि मेयर सब जो है कि सिखी के ऊपर जो है कि बरखा हो और उतका जो है कि जीवन जो है कि चमन और खुशहाल हो जाए। सब जो है कि धन्यवाद। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। प्यारे दर्शकों, असी नेपाल की धरती काठमांडू जिथे गुरु नानक साहब ने अपने चरण पाए सन, निर्मल अखाड़ा पुरातन गुरद्वारा गुरु नानक साहब के नाल संबंधित उस स्थान के तुहानू दर्शन दीदारे करा रहे सां। उम्मीद है तुहानू दर्शन करके जरूर चंगा लगा होएगा। कैमरामैन हरमन दे नाल रणदीप सिंह, जगबाणी टीवी, काठमांडू, नेपाल।